شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے، دو سال کے بعد ہم کو رمضان کی مبارک ساعتیں اجتماعی طور پر گزارنے کا موقع مل رہا ہے. یہ کرونا کی وجہ سے دنیا تباہ ہوئی ہے، اور وہ ملک تباہ ہوئے جن کو اپنی ترقی اور ٹیکنالوجی پر بڑا غرور تھا، ان کو بھی سمجھ میں آ گیا ہم کیا ہیں، ہماری ترقی کیا ہے. امریکہ تباہ ہوا، یورپ تباہ ہوا، بہت سے ممالک تباہ ہوئے، لیکن سب سے زیادہ نقصان جو ہوا ہے امت مسلمہ کا ہوا ہے. کیونکہ ایک تہذیبی اور اجتماعی گروہ ہے، اس کے اندر اجتماعیت ہے، اس کی تمام عبادات میں اجتماعیت کی روح کار فرما ہے، آپ سب جانتے ہیں. اسی میں سے روزہ بھی ہے. روزہ کا تصور اجتماعیت کے ساتھ ہمارے سامنے آتا ہے. اجتماعیت نہیں ہے تو پھر روزہ بے روح بے کیف ہو جاتا ہے، تراویح بے روح بے کیف، ہمارے روزے بے کیف، ہمارا دن بے کیف، رات بے کیف. آپ کو معلوم ہے، سب لوگ آپ جانتے ہیں، دو سال جس طرح آپ نے گزارے ہیں ہم سب کو معلوم ہے. یہ تو ہم ہندوستان کے لوگ ہیں، بہت حیثیتوں سے ہم بہت پیچھے ہیں. افسوسناک پہلو ہے کہ اس امت پر یہ گھڑی کبھی نہیں آئی تھی کہ حرمین شریفین میں تراویح نہیں ہو سکے. آپ کو ماں دو سال تک نہیں ہوئی. اور سب سے زیادہ افسوسناک پہلو یہ کہ حج بھی دیکھی نہیں ہوا. کچھ لوگوں نے شاید ادا کیا ہوگا، اجتماعی طور پر حج بھی نہیں ہو سکا. بہت بڑا المیہ ہے. دنیا کے لیے تباہی یہ ٹھیک ہے، لیکن ہم مسلمانوں کے لیے بہت بڑی تباہی ہوئی. ہم اب دیکھیں ہندوستان میں بہت سے لوگ مرے ہیں کرونا کی وجہ سے، بہت سے لوگ مرے. آپ کے یہاں شہر میں بہت سے لوگ گئے ہوں گے، ہر محلے میں گئے ہوں گے. آپ کو معلوم ہے یہاں جو ہے کتنے لوگ کرونا سے گئے ہوں گے، کتنے لوگ اپنی فطری موت سے گئے ہوں گے، اس پہ دو رائے نہیں. کئی لوگ جو ہیں ہم یہاں جو میں تو جب سے آ رہا ہوں 35 سال سے، ہمیشہ ہماری تراویح میں رہے بجائے آج نہیں ہیں، ہمیشہ ہماری تراویح میں رہے. ان کے والد صاحب خواجہ صاحب جو تھے، آپ لوگوں کو معلوم ہے، یہ لوگ چھوٹے چھوٹے سب کو لے کر آتے تھے. وہ کبھی وہ ناغا انہوں نے کیا ہی نہیں. لیکن دیکھیے، اب پتہ نہیں کس میں کرونا ان کا انتقال ہوا ہے یا کس میں ہوا، لیکن انہی زمانے میں ہوا ہے، دو سال کے درمیان ہوا. تو بہت سے لوگ چلے گئے. اب دیکھیے ان کے والدہ بھی گئے، لیکن میرا خیال تو کرونا میں نہیں گئے ہیں، اور لوگ بھی اس محلے میں گئے ہیں. ہمارے یہ ایک گڈو صاحب تھے ہمارے مجلس بیٹھتے، وہ بیچارے چلے گئے. پتہ نہیں کتنے لوگ چلے گئے ہوں گے اسی طرح. اب میں عرض کروں کہ اس میں اور شعبوں سے جو منصب لوگ گئے، دکاترہ بہت گئے، میڈیکل دنیا سے جواب رکھتا تھے، بہت بڑے بڑے ڈاکٹر گئے ہیں. امریکہ چھوڑ دو، وہاں تو گئے ڈاکٹر بہت سے. ہندوستان پاکستان ہندوستان میں بہت بڑے بڑے ڈاکٹر چلے گئے. ہمارے علاقے میں کئی مشہور ڈاکٹر گئے، معروف مشہور لوگ تھے، اس علاقے کے مسیحا تھے، لیکن بڑے بڑے مسیحا چلے گئے. علی گڑھ میں اتنے اتنے بڑے بڑے دکاترہ تو ہو گئے، اور اپنے پیشے کے لحاظ سے وہ متخصصین میں آتے تھے. کوئی سائنس میں ماہر ہے، کوئی تاریخ میں ماہر ہے.
फिर मेडिकल दुनिया का माहिर है, सब माहिरीन थे, अलीगढ़ प्रोफेसर बहुत सारे चले गए, जामिलिया में थे बहुत से, आपने सुना होगा जामिलिया के बड़े बड़े प्रोफेसर गए। तो मालूम यहाँ पे बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल थी दो साल तक। अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया है और हमारी दुआ यही है कि वो कोरोना जैसा मर्ज ना आए। बहुत से लोग आज भी हैं, हमारे यहाँ भी है, आपके यहाँ भी, अरे कोरोना कुछ नहीं, मगरिब का प्रोपेगेंडा, ये ऐसे लोग भी हैं, मुमकिन यहाँ ना हो लोग, भाई मैं नहीं कह सकता यहाँ पे होंगे, मुमकिन ना हो यहाँ, लेकिन हमारे इलाका दोस्त कहो से कहा, अरे सब मगरिब का प्रोपेगेंडा कुछ नहीं, अरे भाई कुछ नहीं, ठीक है मगरिब का प्रोपेगेंडा हो सकता है, लेकिन इतनी मौतें देखी आपने क्या, इतनी मौतें देहातों में देखी गई क्या, नहीं गई था, ये बता नहीं सकता कि इतनी मौतें हुई हैं, ज़्यादा जहाँ जहाँ गया रोज़ाना हमारे बिलेरिया कम 10-10, 11-11 मौतें हुई हैं भाई, ये मामूली बात नहीं है, छोटा सा कस्बा है, 10-10 मौतें, 11-11 मौतें हो गई, ये मामूली बात थोड़ी नहीं है, कह दो कुछ नहीं करूँगा, ये सब बातें नहीं है। बरहाल अल्लाह ताला का अज़ाब तो है ही है, अल्लाह का अज़ाब है, आजमाइश करना चाहता है, लेकिन मोमिन हर हाल में अल्लाह के अहकाम का पाबंद होता है, हर हाल उसके सामने झुकता है। मेरे दोस्तों बरहाल दो साल गुजरे, बड़े कर्ब और बेचैनी के साथ गुजरे, बड़ी महरूमी के साथ गुजरे, यकीनन आप सब ने बेचैनी महसूस की होगी, कोई एक फर्द नहीं, कोई एक फर्द, सब पूरी उम्मत बेचैनी मुब्तला थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है उसने हमको मौका इनायत फरमाया कि फिर ये हम बाकायदा तरावी के साथ, इज्तमाइयत के साथ ये रमज़ान का इस्तकबाल कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह पहली तरावी, इसमें परसों तरावी तो नहीं, शायद एक आध तरावी हुई होगी फिर बंद हो गई थी शायद ना, इस मस्जिद में भी एक आध तरावी शायद, ये था हमारे यहाँ भी यही था, हर जगह यही था, तरावी जो है ऐसी दूसरी है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है ये मौका हमको इनायत फरमाया अल्लाह ताला कि हम जो है आज रमज़ान का इस्तकबाल कर रहे हैं, आज पहली तरावी हमारी हुई है। कहाँ गए इमाम साहब, किधर हैं आप, ठीक माशाल्लाह, इमाम साहब ने देखिए अच्छा पढ़ाया कुरान जी, बहुत अच्छा पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मजीद इन्हें तरक्की दे, और साफ साफ पढ़ रहे हैं, ठहर ठहर के पढ़ रहे हैं, मगर नमाजी लोग चाहते हैं थोड़ा तेज पढ़े, थोड़ा सा, क्या ख्याल है, नमाजी लोग चाहते हैं कि थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, ताकि राहत मिल जाए, ठीक है आप अपने लिहाज से पढ़ते रहिए, कोई बात नहीं है, हम लोग पीछे पीछे चलेंगे आपके, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा है आपने। देखिए इरफान मरियान साहब ये इन्होंने दो सूरतें पढ़ी, आप शुरू से थे मनियार साहब, अच्छा ठीक, तो दो सूरतें पढ़ी हैं, कौन दो सूरतें पढ़ी होंगी, सवा परा पढ़ा, कौन दो सूरतें पढ़ी होंगी मनियार साहब, अरे भाई मनियार साहब कौन दो सूरतें पढ़ी होगी, सूरह फातिहा, सौ सूरह बकरा पूरी नहीं हुई है, समझिए कि आधी, तकरीबन आधी हुई, अभी आधी बाकी है भाई, तो दो सूरतें मुकम्मल नहीं हुई, एक सूरह मुकम्मल हुई है भाई, एक सूरह, कौन सूरह फातिहा, सूरह फातिहा मुकम्मल, अलबत्ता सूरह बकरा आधी हुई, सूरह फातिहा का आप लोग क्या समझते हैं, वो छोटी सी सूरह है, यही समझते हो अकबर साहब, वो छोटी सूरह है, वो मामूली सूरह नहीं है, गैर मामूली सूरह है, पूरे कुरान मजीद का खुलासा है, दीवाचा है, बाद लोगों ने देखे दीवाचा लिखा है, बाद लोगों ने खुलासा कहा है, बाद लोगों ने उसका मुकदमा पूरे कुरान मजीद कहा है, ये सब है ना, पूरा कुरान मजीद में है, ये मामले सूरह नहीं है, इसी वजह से आप देखते हैं कि हर नमाज का हर रकात में इसको पढ़ते हैं, इसके बगैर नमाज नहीं होती ना, ये सम्मान आखिर कोई वजह होगी, जब तो बर है ये जो है अहम तरीन सूरह है, इस पर हम गुफ्तगू करें तो कई दिन लग सकते हैं, लेकिन जाहिर है कई दिन में पूरा कुरान मजीद है, इस पर हमको गुफ्तगू करनी है, इस वजह से, और आप लोगों को याद होगा हम तो बराबर गुफ्तगू करते आ रहे हैं, इसमें तो कुछ
माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी हो रही है। अक्सरियत इसमें वही पुराने, लेकिन कुछ लोग नए नए भी आ गए हैं, और खुसूसन ये बच्चे उनको नज़र आ रहे हैं, बहुत से बच्चे नज़र आ रहे हैं, 2 साल में बड़े हो गए होंगे, वो भी आ गए माशाल्लाह। तो देखिए कुरान मजीद का आगाज करते हैं शाहिद भाई, तो कैसे क्या पढ़ते हैं कुरान मजीद जब पढ़ते हैं तो क्या कहते हैं? नहीं ये देखिए, अब ये शाहिद भाई जो है ना, चूँकि सुनते आ रहे हैं बहुत से, तो इन्होंने समझा कि पूछ रहे हैं कि सूरह फातिहा का अमूद क्या है, मरकजी मजमून क्या, वो बताने लगे। वो हम ये नहीं पूछ रहे हैं, जब कुरान मजीद पढ़ते हैं, जब शुरू खोलते हैं तो क्या पढ़ते हैं? हनीफ भाई, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये तो पढ़ते हैं ना, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम क्या है, ये क्या है? गोया कि बंदा अपनी कमजोरी का एहसास करके, अपनी नातवानी का एहसास करके अपने आप को अल्लाह के हवाला करता है, क्योंकि अल्लाह बरतर हस्ती है, बंदा अपने आप को कमज़ोर समझता है और दुश्मन बहुत ताकतवर है, तो दुश्मन के मुकाबले के लिए अल्लाह ताला अपने आप को अल्लाह के हवाला करता है, कि अल्लाह इसका मुकाबला नहीं कर सकते, हम मुकाबला नहीं कर सकते, हम अपने तेरे हवाले करते हैं, तू अपनी पनाह में ले ले, तू हमें तौफीक दे, कहीं हमको पनाह नहीं मिल सकती, अगर पनाह मिलेगी तो तेरे ही यहाँ मिलेगी, तेरा ही चौखट हमारे, कोई चौखट नहीं, कोई दरबार नहीं। तो अब आप देखिए, हमारे मुफस्सिर कहते हैं कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम जो है, इसी का खुलासा शाहिद भाई, इसी का खुलासा ला इलाहा इल्लल्लाह है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम का खुलासा क्या निकलेगा? ला इलाहा इल्लल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मनफी पहलू है, और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मुस्बत पहलू है, ये कलमा है ला इलाह। कलमा का मतलब क्या है? ला इलाह। ला इलाह के माने क्या है? कोई माबूद नहीं, कोई माबूद, कोई हस्ती नहीं इस दुनिया में, कोई हस्ती नहीं, यही ना, कोई कारसाज नहीं, कोई ताकतवर नहीं, किसी के अंदर कुदरत नहीं, कोई पनाह नहीं दे सकता, यही तो है ला इलाह इल्लल्लाह, मगर अल्लाह। तो ये हुआ औज़ु बिल्लाह, ला इलाहा मतलब औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क्या तर्जुमा करेंगे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम? अकबर भाई, अकबर साहब देखे आज आए माशाल्लाह, और हम इनसे उम्मीद रखते हैं कि कल में आए परसों में आए, एक दिन आते फिर से उसके बाद भाग जाते हैं, ये नहीं आते, लेकिन अब हम उम्मीद रखते हैं। देखिए यूसुफ साहब तो रहते हैं और लोग रहते हैं, अब्दुल बारी साहब रहते हैं, लेकिन अकबर भाई एक दिन आएंगे, 2 से 3 दिन भाग जाएंगे। हालांकि ये जब देखिए बहुत पुराने हमारे हैं, ये लोग रहते हैं तब इनसे सवाल करते हैं, इरफान मनियार साहब, बेचारे इरफान मनियार साहब आज आ गए, आज पहले सवाल कर दिया आपने। बरकर अकबर साहब बिस्मिल्लाह रहमान रहीम क्या माना? हाँ, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान है। शुरू कर क्यों अल्लाह के नाम शुरू करता है मोमिन, या क्यों आप शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से? आखिर ये कहने की जरूरत क्यों पेश आ रही है? ये क्या खासा है जो मुसलमान पढ़ता है कुरान मजीद, कहता बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, क्यों पढ़ता है, क्या खूबी इसकी है? आप समझिए इसमें बहुत अहम तरीन पहलू है ये। बिस्मिल्लाह किसके नाम से पढ़ रहे हैं? अल्लाह के नाम से, अल्लाह के नाम से, यानी बताना मकसूद है कि किसी कोई हैसियत नहीं इस दुनिया में, कोई कौम, कोई कबीला, कोई उसकी हैसियत नहीं है। यानी बेस में कुरैश नहीं पढ़ रहे हैं, बेस में कुरैश नहीं, कुरैश कोई हैसियत नहीं है, दुनिया किसी कौम किसी कबीले कोई हैसियत नहीं है। अभी इसकी बलागत नहीं समझेंगे फरीद साहब, इसकी बलागत नहीं समझेंगे, उसकी बलागत ये है कि यहूद, आप जानते हैं यहूद क्या समझते थे, जो तौरेत मिली, इंजील मिली, जबूर मिली, जो आसमानी किताबें मिली, क्यों मिली हैं? अल्लाह के महबूब है, अल्लाह के हम महबूब हैं, उसके बेटे हैं, उसके फर्जंद हैं, इस वजह से किताबें मिली हमको, अरे इस वजह से, यानी कोई ख़ास बात नहीं है, कोई ख़ास बात नहीं है, अल्लाह कोई ख़ास करम नहीं है, क्यों? क्योंकि हम तो आला,
आला नसब रखते हैं, आला खानदान है, हम तो अंबिया के खानदान के हैं, इस वजह से अल्लाह के करीब है। ये खन्नास भर गया उनके दिमागों में। नतीजा ये हुआ तौरात इंजील ज़बूर से वो फायदा नहीं उठा सकते। लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ मोमिन की खाकसारी देखिए, खाकसारी तवाज़ु क्या है, बिस्मिल्लाह अल्लाह के नाम से, किसी खास कौम के नाम से नहीं, कि उसकी वजह से नहीं, कुछ नहीं, अल्लाह का करम है, उसका फजल है, उसकी मेहरबानी है, बरकत। वो कहते हैं बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह किस लिए है, बा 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 के अंदर क्या है, इस्तेआना, अल्लाह की मदद, अल्लाह की बरकत सब शामिल इसमें, जो क्या है, रहमान है, रहीम है, अल्लाह की रहमत, उसकी रहमत है, उसकी रहीमी का तकाजा है कि उसने कुरान मजीद को नाजिल किया है और सारी इंसानियत को नाजिल किया। कि कोई जो है, कोई एक खानदान नहीं है, कोई एक खानदान नहीं, कोई एक कौम नहीं है जिसकी वजह नाजिल नहीं है, नहीं, ऐसा नहीं। अल्लाह की रहमत सारी इंसानियत के लिए है, जिस सूरत की किरणें सारे इंसानों के लिए, अब उठता है तो गरीब के खेत में बारिश होती है और अमीर के यहाँ भी बारिश होती है, उसमें अमीरी गरीबी कोई खैर नहीं है, ठीक उसी तरह की है, सारी इंसानियत के लिए। उसके बाद जो आगाज है सूरह फातिहा, कैसे, अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये सवाल पैदा होगा कि सूरह फातिहा का मरकजी मजमून क्या है, इरफान मनियार साहब, इरफान साहब, सूरह फातिहा का मरकजी मजमून क्या है, ये सवाल पैदा होगा। अब देखिए, इख्तिसार के साथ गुफ्तगू हमने कर दी, औज़ु बिल्लाह क्या है, बिस्मिल्लाह क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह हुवल हय्युल क़य्यूम है। तो अब आगाज का अल्हम्दुलिल्लाह, तो सूरह फातिहा का मरकजी मजमून जी दुआ, ठीक, सही फरमाया, दुआ है, दुआ है। और अब्दुल बारी साहब क्या है सूरह फातिहा का मरकजी मजमून, शुक्र है, शायद भाई ने बताया, शुक्र, शुक्र है, सूरह फातिहा का मरकजी मजमून शुक्र है। और अपने ज़हन में रखिए हनीफ भाई, ज़हन में रखिए, शुक्र ही हर किस्म की, हर किस्म की सआदत, हर किस्म की भलाई, हर किस्म की कामयाबी का जरिया है, अहम उनसुर है शुक्र। शुक्र करना होगा, दुनिया में इंसान कोई भलाई नहीं कर सकता है, कोई भलाई नहीं हो सकती दुनिया में। हर किस्म सआदतमंदी इंसान जो हासिल करेगा वो किस बुनियाद पर, शुक्र के बुनियाद पर। तो सबसे चीज पहले बुनियादी चीज क्या है, शुक्र है, खैर का सचश्मा शुक्र है। अब आप देखिए, हजरत आदम को अल्लाह ताला ने पैदा किया, फरिश्तों से सजदा कराया जी, और जो है इबलीस ने इनकार किया, क्या कहा इबलीस ने कि हम सजदा नहीं करेंगे, कहा क्यों नहीं सजदा, कहा कि हम बेहतर है इससे, दलील नहीं दी, दलील नहीं दी। फिर क्या कहा, निकल जा तू, मकाम बलंद से निकल जा, तो जो इस लायक नहीं है। फिर क्या कहा शैतान ने, अकबर भाई क्या कहा शैतान ने, मैं गुमराह करूंगा, तुम मुझको मोहलत दे, कैसे गुमराह करूंगा, आगे से आऊंगा, पीछे से आऊंगा, दाएं से आऊंगा, बाएं से आऊंगा, बहराम बहका कर दम लूंगा, और फिर तू, आगे जुमला पढ़िए, फिर तू शुक्रगुजार नहीं पाएगा, तू ना शुक्र। सबसे बड़ी दुश्मनी क्या है इंसान की, इंसान से उसको दुश्मनी किस बुनियाद पर, इंसान के शुक्र गुजारे की बुनियाद है, आप समझ, इसी से वो भटकाना चाहता है। क्योंकि मकामी इंसानियत की बुलंदी, मकामी इंसानियत में अहम तरीन उनसर क्या है, शुक्र है, शुक्र ही बुनियाद है। लड़ाई लड़ते रहे हजरत आदम, लड़ते रहे जब तक शुक्र का जज्बा मजबूत था, लड़ते रहे वो, लेकिन वो जो है बराबर मुसलसल कोशिश करता रहा। हुसैन साहब कोशिश करता रहा, कितने दिन तक कोशिश की होगी, एक मजलिस में कामयाब हो गया शैतान नहीं, कहा है आगे से पीछे से दाएं, ये तो कहा है ना, तो मालूम हुआ एक दिन नहीं,
بلکہ مہینوں لگ گئے ہوں گے, ممکن ہے صدیاں لگ گئی ہوں. آپ سمجھ لیجئے, وہ تو اعلی مثال کی بات ہے, ہم نہیں جانتے. صدیاں لگ سکتی اس میں بہکانے میں, آپ سمجھ لیجئے اس کو. اور جب تک آدم علیہ السلام کے اندر جذبہ شکر مضبوط تھا, توانا تھا, کامیاب نہیں ہو سکا. لیکن جب اس نے کمزور کر دیا ہے اس جذبے کو, تب وہ کامیاب ہو گیا. اور کمزور بھی عیاری سے کیا ہے. کہا کہا اس درخت سے اللہ نے روکا ہے. کس لیے روکا, کس لیے روکا ہے؟ جی ہمیشہ تمہارا اقتدار ہمیشہ نہ رہے, کھا لو گے تو اقدار ہمیشہ ہو جائے گا. اب دیکھیں انسان چاہتا ہے کیا, اس کی فطرت میں ہے بجلی. اور کیا کہا, فرشتہ نہ بن جاؤ, نیک نہ بن جاؤ, صالح نہ بن جاؤ. یہی نا ملکین فرشتہ نہ بن جاؤ تم, یہ کہا ہے نا. تو کونا میں آؤ تم, یہ فرشتہ فرشتہ نہ بن جاؤ کیا مطلب, یعنی ایسے نہ بن جاؤ تم سے گناہ نہ ہو, یہی نا معصوم بن جاؤ. یہ فطرت ہے. دیکھیے ہر آدمی چاہتا ہے کہ معصوم ہو جائے, کہ نہیں بولیے, ہر آدمی چاہتا ہے کہ معصوم ہو جائے. اور اگر آدمی معصوم نہ ہو, بالفرض چاہتا ہے کہ اس کا بیٹا معصوم ہو, یہ چاہتا کہ نہیں, اور سوچتا ہے کہ ہم بگڑ گئے مگر ہمارا بیٹا معصوم رہے صاحب, یہ گناہ ہم نے, یہ ہے انسان کی فطرت ہے. تو انسان فطرت یہی ہے کہ اس صالحیت پسند. تو دیکھا, اگر وہ یہ کہتا میں تم کو بہکا رہا ہوں آسمان سے گرانا چاہتا ہوں, تو آتے دام میں کیا ہو, نہیں آ سکتے تھے. اس وجہ سے کہا لاقدنہم صراط المستقیم, اے اللہ ہم صراط مستقیم پہ بیٹھیں گے, صراط مستقیم پہ بیٹھیں گے اور وہیں سے ہم بہکا دیں گے. یہ تھوڑی نہیں کہا ہم میخانے کے راستے میں بیٹھیں گے, میخانے کے راستے میں پہچان دیں گے, کرے یہ تو شیطان ابلیس ہے, وہ تو مسجد میں آئے گا بیٹھے گا. بولیے اگلی سب میں رکھے گا, آپ سمجھ لیجیے صراط مستقیم جو مراکز وہاں بیٹھے گا, وہاں سے بہکا دے گا. اور ہم سمجھیں گے ہم دین دیندار ہیں, ہم دین کام کر رہے ہیں, اور بہکا دے گا. یہ ہوئی صاحب, کتنے دن لگے کچھ نہیں کہا جا سکتا. کیسے معلوم ہے کتنے دن لگے ہوں گے, زیادہ دن لگے کیسے معلوم. یوسف صاحب دو الفاظ ہیں, قرآن میں لکھ رہا وس وسا وس وسا, تکرار حروف کی, حروف کی تکرار کا مطلب کیا ہے شاہد بھائی, معنی کی تکرار ہے. بار بار عمل دہرایا گیا ہے, بار بار عمل. ایک اور لفظ کا وقاسمہما انی لکما لمن الناس, قاسمہ کے معنی ایک مرتبہ قسم کھا نہیں, بار بار قسمیں کھائیں اس نے, مبالغہ کے لیے آتا ہے, بار بار اس نے قسمیں کھائی ہیں. اس کا مطلب یہ وہ لگا رہا ہے شیطان, لگا رہا. جب یہ جذبہ کمزور ہو گیا بہکا دیا. جذبہ شکر احسان شناسی کا جو جذبہ ہے کمزور ہو گیا, بہکا دیا. اسی وجہ سے آپ یاد ہے آج بھی حافظ صاحب نے پڑھا, کیا پڑھا, سنزید المحسنین پڑھا, لئن شکرتم لأزیدنکم, اگر شکر گزار بندے بنو گے اللہ مزید نعمتیں عطا کرے گا, لیکن اگر ناشکری کرو گے تم کو گرا دے گا بلندوں سے. حضرت یوسف کو دیکھیے, حضرت یوسف زبردست آزمائش میں مبتلا ہوئے. لوگ سمجھتے ہیں یوسف کوئی آزمائی ہے, بہت زبردست آزمائش تھی, شخص کی غیر معمولی انسان, بھائیوں نے حسد کیا, کنویں میں ڈال دیا, کنویں سے نکالے گئے, مصر کے بازار بکے, پھر آئے جی عزیز مصر گھر گئے. ایک فتنہ اٹھا, زبردست فتنہ اٹھا, اور عزیز کی بیوی نے دعوت دی. آپ کو یاد ہے حضرت یوسف نے کیا کہا, معاذ اللہ, کیا کہا, اللہ کی پناہ, انہ ربی احسن مثوائے, کیوں میرے رب نے میرا بہترین ٹھکانا کیا ہے. یہ کیا چیز تھی, یہ کیا شکر گزاری ہے, یہ جذبے شکر گزاری ہے. اور مان دے دیا, شکست دے دی ابلیس کو, شکست دے دی, اور یوسف کامیاب نکلے. اصل مسئلہ ہے, اصل مسئلہ کیا ہے, جذبے شکر. مقبول صاحب سورہ فاتحہ میں جذبے شکر ہے,
और सूरह बकरा में क्या है, क्या है? ईमान है, ईमान है। पहले शुक्र पैदा होगा, फिर वहीं से शुक्र की जड़ से पैदा होगा ईमान, ईमान वहीं से निकलेगा। सूरह निसा में है हाफिज साहब, क्या है? मा सल्लल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम। अल्लाह तुम्हें क्यों सजा देगा अगर तुम शुक्रगुजार बंदे बनोगे और ईमान लाओगे। मालूम ये हुआ कि ईमान का मर्तबा शुक्र के बाद है, पहले शुक्र फिर उसके बाद अंदर से वो पैदा होगा ईमान। ईमान के बाद क्या है? इस्लाम। इसी का नाम है सूरह आल इमरान, इन्नद्दीन इंदल्लाह इस्लाम। फिर उसके बाद क्या है भाई? ईमान हो गया, इस्लाम हो गया, उसके बाद क्या होना चाहिए जी? मुआशरा। वो सूरह निसा है। मुआशरा हो गया, मुआशरे के बाद क्या होना चाहिए? मीसाक लिया गया है, मीसाक आयत दिया गया है। आप कहाँ? मैदान अरफात में, उसी के नाम सूरह मायदा है। आहद इस्लामी निज़ाम का आहद, अब तुमको दुनिया के सामने पेश करना है। आहद लिया गया है, कुल तुम समेना वाताना का आहद लिया गया। ये हुई मुख्तसर सी बात, मुख्तसर से हमने वहाँ तक बताया। अभी फिर आइए पीछे ज़रा सा। अब अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। क्यों शुक्र अल्लाह का? क्यों शुक्र? क्योंकि वो तमाम इंसानों का क्या है? रब है। आलमीन के माने क्या होंगे? पहले बताते हैं, आलमीन माने तमाम इंसान। क्योंकि कुरान का मुखातब कौन है? अकबर भाई इंसान है, इससे सारी कायनात नहीं, सारी कायनात रब है। रब्बुस समावात वल अर्ज़ है, रब्बुल मशारिक वल मगारिब है, इसमें दो राय नहीं है। लेकिन जो मौजू बता रहा है यहाँ, इंसान है, सारे इंसान। अलबत्ता इंसान में कोई कैद नहीं, काला हो कि गोरा हो, मशरिक का रहने वाला मगरिब का रहने वाला, यूरोप का रहने वाला एशिया का, कोई तख़सीस नहीं। रब्बुल सारे इंसान का रब। इंसानों ने जो खलीज पैदा कर दी है, काले की, गोरे की, अरबी की, अजमी की, ये सब जी मुख्तलिफ कबाइल की, मुख्तलिफ जात पैदा, मुख्तलिफ बिरादरी पैदा कर ली, और कहा कि वो इन्हीं जातों इन्हीं बिरादरियों का रब है। कहा था कि वो बास कौम में अल्लाह के मुँह से पैदा किए, ईश्वर के मुँह से, और बास क्या है तो उसके छाती से पैदा है, और बास उसके पैर से पैदा है। इससे कुछ नहीं, ये कुछ नहीं है। पहले दुनिया के सामने पहले सूरह इसमें पेश किया, रब्बुल आलमीन तमाम इंसान का रब है, तमाम इंसानों के साथ उसका ताल्लुक है, लगाव है। कोई ख़ास कबीला नहीं दुनिया का, कोई ख़ास खत्ता नहीं, उसी के साथ उसकी दोस्ती हो, उसी के साथ वो ताल्लुक नहीं है। तमाम इंसान का वो रब है। फिर वो रब और क्या है? रहमान है, बड़ा दयालु है, बड़ा मेहरबान है, और उसके बाद क्या है? मालिक यौमिद्दीन है। खाली रब रहमान होता, खाली रहीम होता, तो फिर क्या हो जाता? इंसान बड़ा ढीठ हो जाता है। इसका मालिक यौमिद्दीन है, रोज़े जज़ा का तन्हा मालिक भी है वो। यानी यहाँ क्या है, इंसान गलतियाँ करता है, गलतियाँ नहीं बल्कि उसको चैलेंज करता है, उसके खुदा का चलन कर देता है, उसके खुदा तस्लीम नहीं करता, मगर क्या फौरन पकड़ लेता है? वो पकड़ता फौरन नहीं। क्यों नहीं पकड़ता अमान भाई? इस वजह से नहीं पकड़ता, वो रहमान रहीम है, इसको नहीं पकड़ता है। लेकिन यह समझ ले रहमान रहीम है तो कभी नहीं पकड़ेगा, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। एक दिन आएगा पकड़ेगा, और उसकी मालिकियत जरूर इस दुनिया में भी हो सकता है, अगर दुनिया में नहीं हुआ तो आखिरत में होगा। ये है, ये दोनों सिफात थी जो है इंसान को राह दाल पर रख सकती हैं। अगर सिर्फ रहमान है वो रहीम है, इंसान ढीठ हो जाएगा। अगर सिर्फ वो है जो कहार है, जब बार पकड़ने वाला है, वो सजा देने वाला है, इंसान मायूस हो जाएगा। इन दोनों में अलीमान बैन खफ व रजा, इंसान की कामयाबी का उनसुर इन्हीं दोनों सिफात और पोशीदा है, नहायत अहम तरीन उनसुर है। उसके बाद क्या कह रहा है बंदे मोमिन, क्या कहता है? बोलिए बुजुर्ग, सबसे पुराने हमारे दोस्त है, क्या कहता है? इया का नाबुदु व इया का नस्ताईन। क्या मतलब इया का नाबुदु? इया का नाबुदु
शायद भैया का नाम हो तो क्या मतलब, हम तेरी बात करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं। फिर उसके बाद क्या है फरीद भाई, क्या उसके बाद मुस्तकबिल का मतलब हमें सीधा रास्ता दिखा। अरे भैया जब तुम इबादत कर रहे हो तो सीधा रास्ता क्या है, ये बात तो कर ही रहे हो भैया, तब सीधा रास्ता क्यों चाहिए, तुम तो पहले से सीधे रास्ते पर चल रहे हो। ठीक है, या का नाम बुदो का मतलब है ए रब हम तेरी बंदगी करना चाहते हैं, तेरी बंदगी चाहते हैं, तेरी बंदगी करना चाहते हैं, ये पेशाएं तेरे सामने झुकना चाहती है, ये पेशानी में सजदे मचल रहे हैं इंसान फितरत के लिहाज से। फितरत के लिहाज से क्या है, इंसान झुकना चाहता किसी के एक के सामने झुके या हजारों के सामने झुके, उसको झुकना है उसकी फितरत में है। तो बंदे मोमिन कायनात गौर करता है, कहता है ये जमीन देखी, आसमान देखा, बेशुमार नेमतें, बेशुमार नेमतों के अंदर इंसान घिरा हुआ है, घिरा हुआ है, उसके दिल की आवाज है क्या, हे रब हम तेरी बंदगी करना चाहते हैं और जाहिर हम तुझे से मदद तलब करेंगे, ये कोई नहीं मदद कर सकता है। तो उसका तर्जमा क्या होना, हम तेरी बंदगी करते नहीं, तेरी बंदगी चाहते हैं, तुझे समझ हासिल करना चाहते हैं। लिहाज अब जुमला देखे पूरा हो जाएगा, इरफान मनिया सा अब बात बन जाएगी, मरबूत हो जाएगी, लिहाजा हमें सीधा रास्ता दिखा दे, सीधा रास्ता दिखा दे, पेशानी झुके कैसे झुके। इबादत के अंदर आपको मालूम है इबादत के तीन माने हैं क्या क्या, परस्तिश, गुलामी, इताअत, तीनों मानों में, तीनों माने बंदा अल्लाह से रहनुमाई चाहता है, तेरी परस्तिश भी चाहते हैं और तेरी बंदगी यानी गुलामी भी चाहते हैं और तेरी ही इताअत भी चाहते हैं। अब इसकी रहनुमाई दे दे तो क्या कहता है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, उसके बाद सिरातल लदीना, उन लोगों का रास्ता जिन पर तेरा इनाम हुआ है, उनका रास्ता नहीं जिन पर तेरा गजब टूटा है, गजब और जो भटक कर रह गए। ये देखिए इख्तिसार के साथ हमने आपके सामने पेश की, इसमें आप देखेंगे तौहीद भी है, रिसालत भी है और आखिरत भी है, कहा देते हैं तौहीद भी रिसालत, तौहीद तौहीद कहाँ से जाहिर हो रही है बोलिए, अकबर साहब तौहीद कहाँ से निकल रही है, या का नाबुदू वैया कहाँ, रिसालत कहाँ से निकल रही है, सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, अनअमत अलैहिम से मुराद क्या है, अंबिया हैं, सिद्दीकीन हैं, यही तो भी तो ये हुआ। और आखिर कहाँ से निकल रही है, मालिक यौमिद्दीन है। अब आखिर के जो दो जुमले हैं क्या, गैर المغضوب عليهم ولا الضالين, अनंत अलैहिम, आपने देख लिया अनंत अलैहिम है ना, इनाम यानी वो तमाम अंबिया आ जाएंगे, किसी एक नबी के नहीं दिख किया, तमाम अंबिया इसमें आ गए, आदम से लेकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, उनके रास्ते पर हम चलना चाहते हैं, उन लोगों के रास्ते पर नहीं जिन पर तेरा गजब टूटा और न जो गुमराह हो गए। अब मैं अर्ज करूँगा सूरह फातिहा के बाद कौन सूरह है, सूरह बकरा, बकरा मक्की की मदनी मदनी है, सूरह बकरा के बाद कौन सूरह है मकबूल साहब, आले इमरान मक्की की मदनी मदनी है, और सूरह आले इमरान के बाद कौन सूरह है, निसा है, निसा मक्की की मदनी मदनी है, और सूरह निसा के बाद कौन सूरह है जी, सूरह मायदा मक्की की मदनी मक्की नहीं है मदनी है। अब आप गौर फरमाइए मदीने में कौन लोग हैं, यहूद हैं, और शाम के अंदर कौन है, नसारा हैं, मालूम है आपको, और यही है गैर मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दालीन। आप समझिए सूरह बकरा से लेकर सूरह मायदा तक गैर मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दालीन की तफसीर आप समझ लीजिए, हर सूरह में मिलेंगे आप,
سورۃ بقرہ میں ملیں گے آپ. یہ دیکھیے آپ خطاب, ہم آپ پوچھیں گے ان شاء اللہ کل پوچھیں گے کہ سورۃ بقرہ میں خطاب کا رخ کدھر ہے, کدھر رخ ہے, یہود کی جانب. آپ دیکھیے کہ سورۃ بقرہ, سورۃ آل عمران, سورۃ نساء, سورۃ مائدہ تک یہی ملیں گے. کون؟ یہود اور نصارہ ملیں گے. اور یہ چھ پارے ہیں, آپ سمجھے چھ پارے تک. ساتویں پارے میں جا کر جو ہے ساتویں پارے پاؤ پارا ہے جس میں جو ہے سورہ کا خاتمہ ہو رہا ہے, سورہ مائدہ کا. تو سوا چھ پارے تک ان کا ذکر ہے. کن کا؟ کن کا ذکر؟ غیر مغضوب علیہم ولا الضالین کی تفصیلات آپ سمجھیے. جب یہ صورتیں پڑھ گئے اور یہ بھائی بھائی واہ, ہر جگہ یہود, ہر جگہ نصارہ, ہر جگہ یہ دشمن ہے, ان کا ذکر. پھر اس کے بعد کون سورہ ہے؟ سورہ انعام ہے, سورہ آراف ہے. یہاں خطاب کون ہیں؟ مشرکین. یہ کون لوگ ہیں؟ بنو اسماعیل ہیں. ان کے ساتھ اب ہم گفتگو کل کریں گے انشاءاللہ. جو ہے کیا بجے شروع کیا تھا؟ یہ 10 بجے شروع کیا. اب اسی میں ہم بس کرتے ہیں انشاءاللہ. دھیرے دھیرے جو ہے آپ لوگ بھی دلچسپی لیں گے تو ہم بڑھائیں گے. آج پہلا دن ہے حنیف بھائی, پہلا دن ہے نا, اور ماشاءاللہ آپ لوگ سماعت تو فرما رہے ہیں, اس میں دو رائے نہیں ہیں. آپ لوگ جو اکتائے بھی نہیں ہیں, لیکن بہر آج پہلا دن ہے. دھیرے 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 بڑھیں گے ہم تھوڑے نقطے کی طرف. یہ وہ نقطے ہیں جن کی وجہ سے آپ سورت بآسانی سمجھ لیں گے, بآسانی سمجھ جائیں گے آپ سورت رخ کی طرح. کم سے کم سورہ فاتحہ کے پوری ہم نے مختصر تفسیر کی, اور اشارے تو ہم نے آپ کو سورہ مائدہ تک کر دیے. اسی روشنی میں آپ کریں گے انشاءاللہ. ابھی ہم تو وہ تو سورہ مائدہ تک تو ابھی چلیں گے آیات ہیں, ہم جزی طور پر کرتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ ہم پر آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن مجید کو پڑھیں, سمجھ تک پڑھائیں, عمل کریں, اس کے پیغام کو لوگوں تک پہنچائیں. یہ رمضان میں بہت بڑی سعادت جو ہم کو مل رہی ہے, اس کا عظیم ترین مقصد یہی ہے کہ ہمارا تعلق قرآن مجید سے جڑ جائے, ہم اس سے وابستہ ہو جائیں. آخر میں وہ سارے مرحومین جن کا انتقال ہوا ہے 2 سالوں کے اندر, ان سارے مرحومین کا اللہ مغفرت فرمائے, ان کے گناہوں کو معاف کرے, اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اور ان کے متعلقین کو سب جبی عطا فرمائے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. برحمتك يا رب.